हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग। मैं बहुत अच्छी हूँ और आई होप आप लोग भी अच्छे ही होंगे। मैं आज एक फ्रिज क्लीनिंग बहुत दिनों के बाद एक फ्रिज क्लीनिंग वीडियो आप लोगों के सामने लेके आई। मेरा ये वीडियो देखना और पसंद आए तो एक लाइक करना, शेयर करना और मेरे साथ रहना। मेरा फ्रिज बहुत दिन से सोच रही हूँ क्लीन कर दूँ, लेकिन टाइम ही नहीं मिल रहा है। तो मैंने सोचा चलो आज मैं मेरा फ्रिज को क्लीन करूँगी। पहले तो 1 वीक के अंदर ही मैं क्लीन करती थी, लेकिन अब तो 1 वीक भी चले जाता है, लेकिन फ्रिज क्लीन नहीं कर सकती हूँ बिकॉज़ माई डॉटर, मेरे लड़की का इंटर्नशिप के लिए बहुत जगह जाना पड़ रहा है, इसलिए टाइम ही नहीं मिल रहा। और बारिश का मौसम है, देखना बारिश में ना हर वेजिटेबल सड़ जाता है, तो ज़्यादा गंदा होता है फ्रिज। तो मैंने सोचा चलो बैंगन था, परवल था, ये सब ना सड़ गया था और फ्रिज में स्मेल निकल रहा था, इसलिए मैंने आज अच्छे से क्लीन कर रही हूँ फ्रिज को। पूरा जो क्लीन किया वो आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकी। जो पोछा लगा रही हो वही आप लोगों के साथ शेयर कर रही हो। जहाँ जो मेरा वीडियो देख रहा हो, जहाँ से भी देख रहे हो, उन सभी को मेरा बहुत प्यार। तो ऐसे ही मुझे सपोर्ट करना। आप लोगों का सपोर्ट मिल रहा है तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग मुझे इतना सपोर्ट कर रहे हो। और मेरा मेंबरशिप जो ले रहे हो, मैं उससे कहूँगी मेरा जो लोएस्ट प्राइस है वही ले लो। ज़्यादा प्राइस से मेंबरशिप लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं ज़्यादा वीडियो मेंबरशिप में नहीं डालती। तो चलो, मेरा ये नीच का जो फ्रिज का लोकेशन है वो मैं क्लीन कर रही हूँ। यहाँ ही वेजिटेबल रहता है तो यही जगह बहुत गंदा हो जाता है। वेजिटेबल बॉक्स जो है, यही जो बॉक्स है यही गंदा हो जा रहा है। हर वेजिटेबल ही सड़ जा रहा है इस क्या बोलो बारिश में। तो चलो, आज यही छोटा सा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक करके देखना और मेरे साथ रहना। और चलो, और भी न्यू वीडियो, अच्छी वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। तो चलो, ये देखो और एंजॉय करो। It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves. Tell them why.